वैसे मिक्सर ग्राइंडर तो सभी के वहाँ होता है, लेकिन देखेंगे इसमें बहुत ही ज़्यादा साउंड है। इतना साउंड इसमें नहीं आना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा साउंड है। तो इसको हम कैसे सही करेंगे? सबसे पहले हम चेक करते हैं कि ये किस सेक्शन से प्रॉब्लम है, क्यों साउंड कर रहा है। कभी कभी आर्मेचर की वजह से भी साउंड आता है इसमें जब शॉर्ट रहता है, लेकिन इसमें आर्मेचर शॉर्ट नहीं है क्योंकि ये आग नहीं निकल रहा है। यहाँ से सबसे पहले सभी पार्ट को खोल लेंगे और उसके बाद देखेंगे कि मेन प्रॉब्लम कहाँ है और उसको बताएंगे। तब तक अगर फॉलो नहीं किए तो फॉलो कर लें मेरे भाई। तो देखेंगे यहाँ पे ये है इसका मोटर, जो कि मार्केट में 700 से 800 में पूरा नया मिल जाता है। देखेंगे यहाँ पे इसका पूरा बूस ही ख़राब है और सॉफ्ट भी इसका ख़राब है, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। तो चाहे मार्केट से 800 से 900 तो मिला के ईजिली इसे सही भी कर सकते हैं।